मैं रंजीता सिंह फलक। मेरा बहुत छोटा सा परिचय है कि कवि कुंभ एक साहित्यिक पत्रिका है, मैं उसकी संपादक और पब्लिशर हूँ। इसके साथ ही मैं एक कवित्री साहित्यकार हूँ। एक चर्चित पोर्टल है खबरी.com, मैं उसकी भी संपादक और ओनर हूँ। इसके अलावा सामाजिक कार्यकर्ता हूँ। बिंग वुमेन नाम की महिलाओं की एक बड़ी संस्था है जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सेल्फ डिपेंडेंट औरतों के लिए या वैसी औरतें जो कमज़ोर हैं, हाशिए पे हैं, उनके लिए काम करती है। तो इस छोटे से परिचय के बाद मैं आप सबके बीच में अपनी उपस्थिति रख रही हूँ। अभिज्ञात जी से एक पुराना परिचय है और कविता की कार्यशाला की जो शुरुआत हुई है उसमें कवि कुंभ ने अपने तरीके से भागीदारी की है। आप सभी की एक एक रचनाएं जो मुझे पसंद आएंगी वो कवि कुंभ के आगामी अंकों में छापी जाएगी। ये नहीं कहा एक साथ छपेंगी, लेकिन एक एक रचनाएं मैं अपनी पसंद से लूँगी और उसके लिए ये ज़रूरी है कि आप सभी कविता के कार्यशाला के जो भी प्रतिभागी हैं, बेहतर हो अगर आप लोग मेरा नंबर या मेरा ईमेल ले लें, क्योंकि यहाँ पे जो कविताएं हैं मैं उसमें से एक तो लूँगी, पर फिर भी एक कार्यालय की प्रक्रिया होती है कि आप सभी को अपनी कविताएं एक पत्र के साथ भेजना होगा कि ये कहीं भी आपने पहले नहीं छपवाई है और इसे आप हमें मूल रूप में दे रहे हैं। तो अगर आप लोग नोट कर सकते हैं तो मेरा नंबर नोट करें 9548181083 और हमारा ईमेल है kavikumb@gmail.com। ठीक है। अब इस छोटी सी जानकारी के बाद में मैं अपने पाठ पर आती हूँ। मुझे लग रहा है कि कार्यशाला के ये आप लोगों के आखिरी दिन चल रहे हैं। आप बहुत अच्छे अनुभव यहाँ किए होंगे, कविताओं के बारे में बहुत कुछ जाना सीखा होगा। आज आपके बीच जो मैं कविताएं लेकर आ रही हूँ वो बहुत सहज और बहुत ही सरल भाषा की कविताएं हैं। असल में लिखते वक्त हम लोग बहुत तरह की रचनाएं करते हैं, तो मैं ऐसी कोई भी रचना जिसमें बहुत श्लिष्टता हो या दुरूहता हो या जिसे समझने में आपको कोई परेशानी हो, तो अपनी कुछ कविताओं के साथ मैं शुरुआत करती हूँ। एक कविता है, सपने जादू नहीं जगाते। मुझे लगा था कि चांद ज़मीन पर नहीं आता। मुझे लगा था कि चांद ज़मीन पर नहीं आता। सितारे जुल्फ़ों में टाँके नहीं जाते। रात का तिलिस्म नहीं होता। रात का तिलिस्म नहीं होता। सपने जादू नहीं जगाते। बादलों के पार से कोई चलकर नहीं आता। मन के आंगन में गुलमोहर नहीं गिरते। मुझे लगा था कि प्रेम की दुनिया बस किताबों और ख्वाबों तक ही सीमित है। मुझे लगा था कि प्रेम की दुनिया बस किताबों और ख्वाबों तक ही सीमित है, पर अब जाकर मैंने जाना किताबों का प्रेम महज फ़लसफ़ा नहीं। किताबों का प्रेम महज एक फ़लसफ़ा नहीं। प्रेम ऐसे भी अचानक दबे पांव जीवन में आ जाता है कि हम उसे हैरत में पड़ जाते हैं और अपनी पूरी चेतना को टटोलने लगते हैं। शायद एक भ्रम सा, शायद एक स्वप्न सा, शायद एक चांद सा उतर आता है मन के कोरे आंगन में और जगमगा उठती हैं की तमाम दिशाएं। शायद एक स्वप्न सा, शायद एक चांद सा है मन के कोरे आंगन में और जगमगा उठती हैं मन की तमाम दिशाएं। यह अनुभव भी कितना सुंदर, कितना सपनीला है। ओह, यह अनुभव भी कितना सुंदर, कितना सपनीला है। कितना खूबसूरत है प्रेम को पा लेना और समेट लेना सदा के लिए। कितना खूबसूरत है प्रेम को पा लेना और समेट लेना सदा के लिए। एक ऐसे ही मन की कविता है
मन का गीलापन। महिलाओं के सहज मन की एक प्रेमिल अभिव्यक्ति है। तुम्हारे बिना सुबह होती है, तुम्हारे बिना सुबह होती है, पर वैसी चमकीली नहीं। तुम्हारे बिना सुबह होती है, पर वैसी चमकीली नहीं। सुबह सुबह तुम्हारे जी भर के खिलखिला देने से धूप सी उतरती है मेरे मन पर। जो सुबह सुबह तुम्हारे जी भर कर खिलखिला देने से धूप सी उतरती है मेरे मन पर, अपनी उनींदी अलसाई आंखों से उठते ही तुम्हें देखना एक कप गर्म चाय सी ताजगी भर देता है मुझ में। अपनी उनींदी अलसाई आंखों से उठते ही तुम्हें देखना एक गर्म कप चाय सी ताजगी भर देता है मुझ में। सुबह थोड़े से अंकुरित चने मूंग के साथ अंकुराता प्यार देखती हूँ। सुबह थोड़े से अंकुरित चने मूंग के साथ अंकुराता प्यार देखती हूँ। मन की सरहदों से बढ़ती हुई संवेदना पूरी चेतना में पसरती जाती है। मन की सरहदों से बढ़ती हुई संवेदना पूरी चेतना में पसरती जाती है। सुबह कई बार चुपचाप चाय बनाकर जब खड़े होते हो तुम, तो मेरे साथ होता है मुस्कुराता हुआ सूरज। सुबह कई बार चुपचाप चाय बनाकर जब खड़े होते हो तुम, तो मेरे साथ होता है मुस्कुराता हुआ सूरज। मन के गीलेपन और खुरदुरे जीवन में सीलन से कई अवांछित हो जाते हैं। मन के गीलेपन और खुरदुरे जीवन में सीलन से कई अवांछित पल जैसे गायब हो जाते हैं। राहें कितनी मुलायम और फूलों सी हो जाती हैं जब सुबह सुबह तुम लिख देते हो एक प्रेम कविता मेरे नाम। राहें कितनी मुलायम और फूलों सी हो जाती हैं जब सुबह सुबह तुम लिख देते हो एक प्रेम कविता मेरे नाम। सुनो तुमसे दूर बैठकर तुम्हें जीना, सुनो तुमसे दूर बैठकर तुम्हें जीना एक स्वप्न सा सुख देता है। खूब याद करती हूँ तुम्हें या करना चाहती हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं। खूब याद करती हूँ तुम्हें या करना चाहती हूँ, ऐसा बिल्कुल नहीं। बस दूर होते ही तुम और निकट आ जाते हो। बस दूर होते ही तुम और निकट आ जाते हो। पर्स से निकाले गए रुमाल की खुशबू की तरह, पर्स से निकाले गए रुमाल की खुशबू की तरह, अचार के टिफिन की महक की तरह, और घर पर छूट गए किसी ज़रूरी सामान की तरह। घर पर छूट गए किसी ज़रूरी सामान की तरह। तरह तरह से तुम्हारा याद आना याद दिलाता है, तरह तरह से तुम्हारा याद आना याद दिलाता है कि सच में तुम रच बस गए हो मेरे अंतस में, रच बस गए हो मेरे अंतस में। सुनो तुम्हारे बिना हर सुबह जरा सुनो तुम्हारे बिना हर सुबह जरा उदास जरा रुआसी हो जाती है, पर फिर भी मैं बटोर लेती हूँ तुम्हारे साथ बिताई अनगिनत सुबह, जो मुझे भर देती हैं खूब ऊर्जा, खूब खुशियाँ, खूब सपने। उड़ती रहती हूँ देर तक तुम्हारी यादों के आसमान में, उड़ती रहती हूँ देर तक तुम्हारे यादों के आसमान में। ये कविताएं बहुत सरल भाषा में और बहुत सहज अभिव्यक्ति की कविताएं हैं। और कविता के बारे में एक चीज़ ये है कि जब आप साहित्यिक स्तर की कविताओं पर जाते हैं तब उसमें बहुत तरह की स्तरीयता होती है, लेकिन मुझे हमेशा लगता है कि कविताएं वो होनी चाहिए जो आपको एक वार्ता की तरह मिले। कविताएं एक संवाद होनी चाहिए, आपको ऐसा लगे जैसे आप अपनी बातें किसी को कह रहे हैं और वो पूरा पूरा समझ पा रहा है। आते हैं एक छोटी कविता के साथ। देवता। मैंने तुम्हारी मनुष्यता से प्रेम किया, मैंने तुम्हारी मनुष्यता से प्रेम किया और तुम मुझे देव से लगने लगे। मैंने तुम्हारी मनुष्यता से प्रेम किया और तुम मुझे देव से लगने लगे। मेरे प्रेम ने की तुम्हारी आराधना, मेरे प्रेम ने की तुम्हारी आराधना, और तुम खुद को देवता मानकर
मैंने तुम्हारी मनुष्यता से प्रेम किया और तुम मुझे देव से लगने लगे। मेरे प्रेम ने की तुम्हारी आराधना और तुम खुद को देवता मानकर आजमाने लगे मुझी पर, और तुम खुद को देवता मानकर आजमाने लगे मुझी पर सर्जना और विनाश के नियम। ये एक बहुत छोटी सी कविता है, लेकिन इस कविता के मायने जो हैं वो बहुत विस्तार लिए हुए हैं, क्योंकि औरत जब प्रेम में होती है तो निश्चित तौर पर वो अपने साथी को एक देवता मानती है, लेकिन कई बार पुरुष का जो एक पुरुषोचित दम्भ हो या उसका ईगो हो, वो इतना बड़ा हो जाता है कि वो उसकी पूरे अस्तित्व को ही शायद खत्म कर देना चाहता है। तो एक ऐसी पीड़ा की मनोस्थिति में लिखी गई ये कविता थी। एक कविता आप और सुने, अपने ही गिर्द। प्रेम बहुत दुस्साहसी है, प्रेम बहुत दुस्साहसी है, पार कर लेता है डर की सारी हदें। प्रेम बहुत दुस्साहसी है, पार कर लेता है डर की सारी हदें। वर्जनाओं के समंदर, अंदेशों के पर्वत और ढीठ की तरह टिका रहता है अपनी जगह। पार कर लेता है डर की सारी हदें, वर्जनाओं के समंदर, अंदेशों के पर्वत और ढीठ की तरह टिका रहता है अपनी जगह। कभी ना उखाड़ कर फेंके जाने वाले किल की तरह, कभी ना उखाड़ कर फेंके जाने वाले किल की तरह, या फिर एक धुरी की तरह, और नाचता रहता है अपने ही गिर्द, और नाचता रहता है अपने ही गिर्द। प्रेम बहुत दुस्साहसी है। एक कविता है, रात का तवील होना। तवील मतलब लंबा। कल रात बहुत तवील थी, कल रात बहुत तवील थी, इतनी कि जैसे वक्त ठहर सा गया हो, इतनी कि जैसे वक्त ठहर सा गया हो। मैंने बार बार घड़ी देखी जो रुकी नहीं थी, चल रही थी। मैंने बार बार घड़ी देखी जो रुकी नहीं थी, चल रही थी, पर कल की रात बहुत तवील थी। हालांकि ऐसी रातों में बहुत कुछ हो सकता है, हालांकि ऐसी रातों में बहुत कुछ हो सकता है, जैसे अच्छी फिल्में सुनना और खूब सारी किताबें पढ़ना, जैसे अच्छी फिल्में देखना, मनपसंद गाने सुनना और खूब सारी किताबें पढ़ना। कल रात फिर मैंने ये सब किया, कल रात फिर मैंने यह सब किया, पर आखिर में जब तुम्हें पढ़ने लगी तो फिर जानते हो, पर आखिर में जब तुम्हें पढ़ने लगी तो फिर जानते हो, रात और तवील हो गई, बढ़ गया सन्नाटा कुछ, और कमरे की मध्यम रोशनी थोड़ी और स्याह हो गई। बढ़ गया सन्नाटा कुछ और, कमरे की मध्यम रोशनी थोड़ी और स्याह हो गई। फिर तुम्हारे शब्दों से तुम्हें निकलते देखा, फिर तुम्हारे शब्दों से तुम्हें निकलते देखा, और फिर उस तवील रात में मैंने चुने तुम्हारे कुछ हर्फ, और फिर उस तवील रात में मैंने चुने तुम्हारे कुछ हर्फ, जिन्हें सिरहाने रखकर जब आखिरी पहर सो सकी, जिन्हें सिरहाने रखकर जब आखिरी पहर सो सकी, तो सुबह लगा कि रात का तवील होना भी कभी कभी ज़रूरी है। तो सुबह लगा कि रात का तवील होना भी कभी कभी ज़रूरी है। अब एक और कविता। ऐसे तो सावन की शुरुआत हो चुकी है, पर ये मुझे पता है, मुझे पता है तुम नहीं आओगे, मुझे पता है तुम नहीं आओगे। पिछले जेठ तमतमाती लू में तुम्हें विदा कहते वक्त, पिछले जेठ तमतमाती लू में तुम्हें विदा कहते वक्त, तेज उमस वाले थपेड़ों से पड़पड़ाए होठ, तेज उमस वाले थपेड़ों से परपराए होठ कस के भींच लिए थे मैंने। पिछली जेठ तमतमाती लू में तुम्हें विदा कहते वक्त, तेज उमस वाले थपेड़ों से परपराए होठ मैंने कस कर भींच लिए थे, और निहारती रही थी तुम्हारे अंदर का शून्य, और निहारती रही थी तुम्हारे अंदर का शून्य, तुम्हारी आंखों का बंजर, और चुपचाप समेट कर रख लिए थे।
निहारती रही थी तुम्हारे अंदर का शून्य, तुम्हारी आंखों का बंजर, और चुपचाप समेट कर रख लिए थे संवेदनाओं के बीच। नहीं सौंप पाई उन्हें इस डर से कि तुम्हारे भीतर का सहरा इसे खत्म ही ना कर दे। नहीं सौंप पाई थी तुम्हें इस डर से कि तुम्हारे भीतर का सहरा इसे खत्म ही ना कर दे। चली थी चुपचाप अपनी मुट्ठी भींच ली थी और देर तक तलाशती रही थी तुम्हारी रिक्त आंखों में शायद अपने लिए कोई जगह, और देर तक तलाशती रही थी तुम्हारी रिक्त आंखों में शायद अपने लिए कोई जगह। पर फिर उसी सहरा, उसी बंजर और शून्य को निरखती मेरी आंखें, पर फिर उसी सहरा, उसी बंजर और शून्य को निरखती मेरी आंखें एकदम से तरल हो उठी थी, एकदम से तरल हो उठी थी, और उतर आया था एक आषाढ़ मेरे अंदर, और उतर आया था एक आषाढ़ मेरे अंदर। उस साल का आषाढ़ फिर गया ही नहीं, उस साल का आषाढ़ फिर गया ही नहीं। ठहरा रहा यहीं जस का तस, ठहरा रहा यहीं जस का तस। बरसे खूब सावन भादो, पर फिर कोई कार्तिक माघ पौष फागुन नहीं आया। बरसे खूब सावन, पर फिर कोई कार्तिक माघ पौष फागुन नहीं आया। बचा रहा सिर्फ आषाढ़ का मौसम, बचा रहा सिर्फ आषाढ़ का मौसम। और इस साल जेठ में मैंने फिर से किया इस साल जेठ में मैंने फिर से किया तुम्हारा इंतजार, जबकि मैं जानती थी तुम नहीं आओगे, जबकि मैं जानती थी तुम नहीं आओगे। अब तक भींच रखे हैं मैंने होठ, अब तक भींच रखे हैं मैंने होठ कि तुम्हें पुकार लूं, अब तक भींच रखे हैं मैंने होठ कि तुम्हें पुकार लूं। क्योंकि मैं जानती हूँ तुम नहीं आओगे, पर मेरे पुकारने से पहले, पर मेरे पुकारने से पहले क्या कोई ऐसा पल नहीं जो खींच लाए तुम्हें एक बार मुझ तक? पर मेरे पुकारने से पहले क्या कोई ऐसा पल नहीं जो तुम्हें खींच लाए एक बार मुझ तक? चाहती हूँ तुम आओ, चाहती हूँ तुम आओ, बस एक बार आओ, चाहती हूँ तुम आओ, बस एक बार आओ। यूं ही बिन बुलाए और उतार दो मेरी आँखों में टिका आषाढ़ का मौसम, और उतार दो मेरी आँखों में टिका आषाढ़ का मौसम। तो ये थी एक कविता, एक निमंत्रण, एक ऐसा निमंत्रण जिसमें आने की गुंजाइश नहीं है, लेकिन ऐसा ही होता है जहाँ सारी हदें ख़त्म होती हैं, सारी गुंजाइशें ख़त्म होती हैं, प्रेम वहाँ भी शुरू होता है। एक और कविता है, पानी से लिखी गई इबारत। किसी एक रात स्याह अंधेरे में, किसी एक रात स्याह अंधेरे में यकायक हजार चांद उगे, किसी एक रात स्याह अंधेरे में यकायक हजार चांद उगे, और धरती का मुंह उस रात दुधिया हो गया, और धरती का मुंह उस रात दुधिया हो गया। उस एक रात सारे सितारे ज़मीन पर चलने लगे, उस एक रात सारे सितारे ज़मीन पर चलने लगे, और पूरी कायनात में एक मध्यम सुर गूंजा, और पूरी कायनात में एक मध्यम सुर गूंजा। सुना है उस रात ज़र्रे ज़र्रे ने तुम्हारा नाम लिया, सुना है उस रात ज़र्रे ज़र्रे ने तुम्हारा नाम लिया, और तुम्हारे नाम की तस्बीह फेरते वक्त, और तुम्हारे नाम की तस्बीह फेरते हुए उस एक रात में इश्क की उम्र एक सदी से भी कुछ ज़्यादा लंबी हो गई, ज़्यादा लंबी हो गई। उस रात हजार चांद की रोशनी में सूरजमुखी खिले,
उस रात 1000 चांद की रोशनी में सूरजमुखी खिले और आसमान पर पानी से कोई इबारत लिखी गई, और आसमान पर पानी से कोई इबारत लिखी गई। बादलों ने वो पानी के हर्फ संभाल कर रख लिए, बादलों ने वो पानी के हर्फ संभाल कर रख लिए। और सदियों बाद जब भी किसी रात किसी औरत के जहन में इश्क जगा, और सदियों बाद जब भी किसी रात किसी औरत के जहन में इश्क जगा, आसमान के वर्क उल्टे और 1000 चांद फिर उगे, आसमान के वर्क उल्टे और 1000 चांद फिर उगे। अगली सुबह उन 1000 चांद देखने वाली आँखों के गुनाह को बख्शी गई एक अजीब सजा। अगली सुबह उन 1000 चांद देखने वाली आँखों को बख्शी गई उस गुनाह की एक अजीब सी सजा। बादलों ने पानी के सारे हर्फ उलट दिए, बादलों ने पानी के सारे हर्फ उलट दिए उन नीमबाज आँखों में। और फिर तमाम उम्र कभी किसी रात कोई चांद नहीं उगा उन आँखों में, और फिर तमाम उम्र किसी रात कोई चांद नहीं उगा उन आँखों में। ये थी एक कविता। और मुझे लगता है कि आज मैंने बहुत सारी कविताएं सुनाई। एक छोटी कविता जो आजकल की दुनिया में बहुत शायद को रिलेट करती है। कई बार हम ऐसे संबंधों, ऐसे रिश्तों में भी चले जाते हैं जहां हमें पता होता है कि ये सफ़र लंबा नहीं है और यहाँ से हमें वापस होना है, लेकिन उस वापसी को जानते हुए भी उस सफ़र पे निकलना, इस भाव पे एक कविता है लौटते हुए। बहुत सारे गैर ज़रूरी कामों की तरह, बहुत सारे गैर ज़रूरी कामों की तरह शुरू किया था हमने अपनी बातों का सिलसिला। बहुत सारे गैर ज़रूरी कामों की तरह शुरू किया था हमने अपनी बातों का सिलसिला। ज़िंदगी के कुछ थके और ऊबे हुए से पलों में, ज़िंदगी के कुछ थके और ऊबे हुए से पलों, ज़िंदगी के कुछ थके और उबे हुए से पलों में मिली थी थोड़ी सी ताजगी, थोड़ी सी ऊर्जा और खूब सारा संबल। थोड़ी सी ताजगी, थोड़ी सी ऊर्जा और खूब सारा संबल। और फिर इस बेहद गैर ज़रूरी ताल्लुक़ के हम आदी होने लगे, और फिर इस बेहद गैर ज़रूरी ताल्लुक़ के हम आदी होने लगे। और हमने देखे कुछ वर्जित स्वप्न, और हमने देखे कुछ वर्जित स्वप्न खूब सकुचाए पर फिर धीरे से पैर रखा, खूब सकुचाए पर फिर धीरे से पैर रखा उस वर्जित विश्व में, धीरे से पैर रखा उस वर्जित विश्व में जहाँ विचर कर वापस आते हुए हमने देखी सच की मौत, जहाँ विचर कर वापस आते हुए हमने देखी सच की मौत। और जब हम फिर से अपनी उसी दुनिया में टटोलने लगे अपना अतीत, और जब हम फिर से अपनी उसी दुनिया में टटोलने लगे अपना अतीत, अपना बाकी बचा अस्तित्व, तो पाई अपनी गुमशुदगी। और तब जाना आसान नहीं होता, और तब जाना आसान नहीं होता। किसी गैर ज़रूरी आदत की ज़द से निकल आना आसान नहीं होता, किसी गैर ज़रूरी आदत की ज़द से बेलाग निकल आना या ख़त्म कर देना कोई भी गैर ज़रूरी सिलसिला। आसान नहीं होता किसी गैर ज़रूरी आदत की ज़द से बेलाग निकल आना या ख़त्म कर देना कोई भी गैर ज़रूरी सिलसिला। अब इन्हीं कविताओं में कुछ कविताएं और भी हैं। एक कविता है जो बहुत पसंद की जाती है,
गीली आँखों और सूखी प्रार्थनाओं के बीच। इसका शीर्षक है एक समंदर, एक सहरा और एक जजीरा। गीली आँखों और सूखी प्रार्थनाओं के बीच एक समंदर, एक सहरा और एक जजीरा है। गीली आँखों और सूखी प्रार्थनाओं के बीच एक समंदर, एक सहरा और एक जजीरा है। प्रार्थनाएं तपते सहरा सी हैं। प्रार्थनाएं तपते सहरा सी हैं। चुपचाप तपती रेत पर चलते हुए मुरादों के पांव आबला हुए जाते हैं। चुपचाप तपती रेत पर चलते हुए मुरादों के पांव आबला हुए जाते हैं और फिर सब्र का छाला फूटता है। और फिर सब्र का छाला फूटता है। रिश्ती है हिज्र की एक नदी। रिश्ती है हिज्र की एक नदी और उमड़ता है आँखों से एक सैलाब। और उमड़ता है आँखों से एक सैलाब। सब कुछ डूबने लगता है। सब कुछ डूबने लगता है। बची रहती हैं दो आँखें। सब कुछ डूबने लगता है। बची रहती हैं दो आँखें नहीं डूबती। बची रहती हैं दो आँखें नहीं डूबती किसी नदी, किसी समंदर, किसी दरिया में। बची रहती हैं दो आँखें नहीं डूबती किसी नदी, किसी समंदर, किसी दरिया में। वे तैरती रहती हैं शव की मानिंद। वे तैरती रहती हैं शव की मानींद और जा पहुंचती हैं उस जजीरे पर जहां प्रेम है। और जा पहुंचती हैं उस जजीरे पर जहां प्रेम है। तो ये कुछ कविताएं हैं जो मैंने आपको सुनाई। एक और छोटी कविता है स्त्री मन की। औरत तब तक चांद होती है। औरत तब तक चांद होती है जब तक वह प्रेयसी हो, प्रेमिका हो। औरत तब तक चांद होती है जब तक वह प्रेयसी हो, प्रेमिका हो। पत्नी होते ही हो जाती है। पत्नी होते ही हो जाती है ड्राइंग रूम का कीमती फानूस। पत्नी होते ही हो जाती है ड्राइंग रूम का कीमती फानूस। स्टडी रूम का कलात्मक लैम्प। स्टडी रूम का कलात्मक लैम्प या फिर बेडरूम की मध्यम नीली रोशनी। या फिर बेडरूम की मध्यम नीली रोशनी। औरत तभी तक चांद होती है जब तक वह प्रेयसी हो, प्रेमिका। अब कुछ बहुत छोटी कविताएं। डर। डर एक छोटे बच्चे सा दाखिल होता है। डर एक छोटे बच्चे सा दाखिल होता है और तोड़ देता है। डर एक छोटे बच्चे सा दाखिल हो तोड़ देता है कल्पनाओं के सबसे सुंदर गुलदान। कल्पनाओं के सबसे सुंदर गुलदान। तो ये कविताएं आप लोगों ने सुनी। मुझे लगता है कि काफ़ी मैंने पढ़ा। आप लोग क्या कुछ और भी सुनना चाह रहे हैं? एक कविता मैं और सुना देती हूँ। ऐसा एक विरह, एक जुदाई। ये कविता एक कल्पनाओं में लिखी गई कविता है जिसे शायद कभी न कभी आप सबने महसूस किया होगा। सुबह जब तुम सो रहे हो, सुबह जब तुम सो रहे हो, मैं तुमसे दूर, बहुत दूर कहीं अकेली बैठी। सुबह जब तुम सो रहे हो, मैं तुमसे दूर, बहुत दूर कहीं अकेली बैठी। तुम्हें अनवरत सोच रही हूँ। तुमसे दूर, बहुत दूर कहीं अकेली बैठी तुम्हें अनवरत सोच रही हूँ। यहाँ जहाँ प्रकृति अपने सच्चे असीम विस्तार के साथ खुले रूप में चारों तरफ फैली पसरी है। यहाँ जहाँ प्रकृति
असीम विस्तार के साथ खुले रूप में चारों तरफ फैली पसरी है। इन्हीं वादियों में तुमसे दूर कुछ सपने आकर बो रही हूँ। इन्हीं वादियों में तुमसे दूर कुछ सपने आकर बो रही हूँ। तब जबकि मेरा यह संदेश तुम तक नहीं पहुँच पाएगा, तब जबकि मेरा यह संदेश तुम तक नहीं पहुँच पाएगा, फिर भी तुमसे दूर, बहुत दूर, कहीं इन्हीं पर्वतों के बीच, झरनों के सामने मैं जोर से तुम्हें आवाज़ दे रही हूँ। तुमसे दूर, बहुत दूर, कहीं इन्हीं पर्वतों के बीच, झरनों के सामने मैं तुम्हें बहुत ज़ोर से आवाज़ दे रही हूँ। तब जबकि मीलों दूर मेरे चाहने के बाद भी मेरी आवाज़ तुम तक कभी नहीं पहुँचेगी। जबकि मीलों दूर मेरे चाहने के बाद भी मेरी आवाज़ तुम तक नहीं पहुँचेगी, फिर भी पेड़ों की पत्तियों पर मैं लिख रही हूँ तुम्हारा ही नाम। फिर भी पेड़ों की पत्तियों पर मैं लिख रही हूँ तुम्हारा ही नाम। शायद किसी आने वाले मौसम में जब तुम भी यहाँ पहुँचो, शायद किसी आने वाले मौसम में जब तुम भी यहाँ पहुँचो कभी, तो सुन सको मेरी आवाज़ जो दूर तक फिजाओं में तब भी गूंजती हुई तुम्हें सुनाई दे, जो दूर गूंजती हुई तुम्हें सुनाई दे, और पढ़ सको किसी पत्ते पर लिखा अपना नाम, और पढ़ सको किसी पत्ते पर लिखा अपना नाम। कभी शाख से टूटा कोई पत्ता अचानक से आ गिरे, कभी शाख से टूटा कोई पत्ता अचानक से आ गिरे तुम्हारे कदमों में, और वहाँ मिले मेरी लिखी हुई कोई कविता। कभी शाख से टूटा कोई पत्ता अचानक से आ गिरे तुम्हारे कदमों में, और वहाँ मिले तुम्हें मेरी लिखी कोई कविता। सुनो इन्हीं झरनों में, सुनो इन्हीं झरनों में एक बार तुम ज़रूर बैठना। सुनो इन्हीं झरनों में एक बार तुम ज़रूर बैठना, और महसूस करना, और महसूस करना मेरी गर्म पिंडलियाँ। सुनो इन्हीं झरनों में एक बार तुम ज़रूर बैठना, और महसूस करना मेरी गर्म पिंडलियाँ, जिन्हें इस बार पानी में तुम्हें याद करते वक्त मैंने देर तक भिगोई थी, जिन्हें इस बार पानी में तुम्हें याद करते वक्त मैंने देर तक भिगोई थी। जानते हो मैं जी रही हूँ, जानते हो मैं जी रही हूँ एक आदिम प्रेम, मैं जी रही हूँ एक आदिम प्रेम, तब जब संदेशों के लिए तार बेतार की सुविधाएं नहीं थी, संदेशों के लिए तार बेतार की सुविधाएं नहीं थी, पर तब प्रेम था, पर तब प्रेम था अब से ज़्यादा सुंदर। तब जी लेते थे लोग एक सदी, तब जी लेते थे लोग एक सदी, बिना अपने प्रिय को मिले, देखे और सुने। तब जी लेते थे लोग एक सदी, बिना अपने प्रिय को मिले, देखे और सुने। तब सिर्फ एक आस्था और विश्वास का सिरा था, तब सिर्फ एक आस्था और विश्वास का सिरा था, जो प्रेम को मजबूती से बांधे रखता था, जो प्रेम को मजबूती से बांधे रखता था। ऐसे ही कभी इतिहास की हजारों नायिकाओं ने, ऐसे ही कभी इतिहास की हजारों नायिकाओं ने किया था संपूर्ण प्रेम। ऐसे ही कभी इतिहास की हजारों नायिकाओं ने किया था संपूर्ण प्रेम, किया था इंतज़ार अपने प्रिय का, किया था इंतज़ार अपने प्रिय का, ठीक ऐसे जैसे मैं अभी कर रही हूँ। किया था इंतज़ार अपने प्रिय का, ठीक ऐसे जैसे मैं अभी कर रही हूँ। मैंने अब जाना है, मैंने अब जाना है तुम्हारी अनुपस्थिति में तुम्हारा पूरा का पूरा उपस्थित रहना। मैंने अब जाना है तुम्हारी अनुपस्थिति में तुम्हारा पूरा का पूरा, मैंने अब जाना है तुम्हारी अनुपस्थिति में तुम्हारा पूरा का पूरा उपस्थित रहना। मेरे चेतन अचेतन मन में अब तय कर पा रही हूँ कि तुम में ही हूँ, अब तय कर पा रही हूँ कि तुम में ही हूँ। संदेशों और मिलन की तमाम कोशिशों से परे,
अब तय कर पा रही हूँ कि तुम में ही हूँ। संदेशों और मिलन की तमाम कोशिशों से परे तुम्हारा हर पल इस तरह मेरे साथ होना, तुम्हारा हर पल इस तरह मेरे साथ होना इस बात का साक्ष्य है। तुम्हारा हर पल इस तरह मेरे साथ होना इस बात का साक्ष्य है कि मैं प्रेम में हूँ, और शायद मेरे तुम तक पहुँचने से पहले तुम भी जान लोगे कि ये चीर सत्य, और शायद तुम्हारा हर पल इस तरह मेरे साथ होना इस बात का, और शायद मेरे तुम तक पहुंचने से पहले तुम भी जान लोगे ये चीर सत्य कि तुम भी प्रेम में हो। कभी कभी प्रेम को ठीक ठीक जानने परखने बहुत ज़रूरी है, ऐसा एक विरह ऐसी एक जुदाई। कभी कभी प्रेम को ठीक ठीक जानने परखने के लिए बहुत ज़रूरी है, ऐसा एक विरह ऐसी एक जुदाई। ये लाइफ अब मैं जल्दी समाप्त करती हूँ, क्योंकि ऐसा हो रहा है कि कुछ कॉल लगातार आ रहे हैं और उससे एक तरह की डिस्टरबेंस हो रही है। तो मुझे लगता है कि मैंने आप लोगों को काफ़ी सारी कविताएं सुनाई, और बस एक छोटी कविता के साथ मैं विदा लेती हूँ। बहुत कुछ बाकी है अभी। इसी कविता की तरह मेरे, आपके, अभिज्ञात जी के, हम सभी के आपसी संबंधों में बहुत सारी गुंजाइशें बाकी हैं। इस एक सार्थक और सकारात्मक कविता के साथ मैं विदा लूँगी। ढेर सारी गीली उदास, ढेर सारी गीली उदास नम सी रातों के बाद, ढेर सारी गीली उदास नम सी रातों के बाद, ढेर सारी गीली उदास नम सी रातों के बाद एक खूब खुली दूध धुली गुनगुनी आँच लिए सुनहरी सुबह, एक खूब खुली दूध धुली गुनगुनी आँच लिए सुनहरी सुबह चुपचाप उतरती है, मुस्कुराती है और धीरे से मुझे छूकर याद दिलाती है। एक खूब खुली दूध धुली गुनगुनी आँच लिए सुनहरी सुबह चुपचाप उतरती है, मुस्कुराती है और धीरे से मुझे छूकर याद दिलाती है कि सब कुछ खत्म नहीं हुआ है, कि सब कुछ खत्म नहीं हुआ है, अब भी बहुत कुछ बाकी है, कि सब कुछ खत्म नहीं हुआ है, अब भी बहुत कुछ बाकी है, अब भी बहुत कुछ बाकी है। इस कविता के साथ आप सभी से मैं विदा लेना चाहूँगी। इसके पहले ये एक संदेश की अभिज्ञात जी की एक अच्छी शुरुआत थी, आप सभी इससे जुड़े, इसके लिए आप सभी का आभार तो नहीं बोलूँगी, लेकिन ये आपने एक सकारात्मक पहल किया। अभिज्ञात